हेलो दोस्तों, नमस्कार। जय श्री राम। गर्म पानी 2 से 3 लीटर लिया है मैंने और ये भाप टॉवल ऊपर ले रखा है और 10 मिनट तक सांस छोड़ना है और लेना है, सांस छोड़ना है और लेना है, सांस छोड़ना है और लेना है। ऐसा करिए, अपने सिर पे रुमाल टॉवल ढक लो और 10 मिनट तक ऐसे करते रहिए तो आपको सर्दी, खांसी, मलेरिया, जुकाम जो भी हो रहा है, अगर आपके शरीर के अंदर बैक्टीरिया जमा है, अगर आपको खराश आ रही है तो ये एक बहुत अच्छा देसी नुस्खा है। पानी के अंदर कुछ भी नहीं डालना है, सादा पानी से ही भाप लेना है बस। अधिक जानकारी के लिए संपर्क ज़रूर करें। जय श्री राम।